राम आएंगे तो अंगना सजाऊंगी, दीप जला के दिवाली मैं मनाऊंगी। मेरे जन्मों के सारे पाप मिट जाएंगे, राम आएंगे। मेरी झोपड़ी के भाग आज खुल जाएंगे, राम आएंगे। ओ आज गली गली अवध सजाएंगे, आज पग पग पलक बिछाएंगे, आज सूखे हुए पेड़ फल जाएंगे। नैना भीगे भीगे जाए कैसे खुशी छुपाए, राम आएंगे। कुछ समझ न पाए कहाँ फूल बिछाए, राम आएंगे। जिसे भी अपने YouTube चैनल का प्रमोशन कराना हो तो मुझे Instagram में मैसेज करें।